हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका अपना फार्मेसी चैनल पे। आज हम बात करने वाले हैं कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में। आपको इस सिरप के बारे में सारी जानकारी देने वाले हैं। इस सिरप को आपको कैसे इस्तेमाल करना है, इस सिरप का इस्तेमाल कहाँ होता है, इस सिरप की एमआरपी क्या है, छोटे पैक की एमआरपी क्या है, बड़े पैक की एमआरपी क्या है, मतलब आपको कितने रुपए का ये मिलता है। आपको ऐसी सारी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है, तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखें। बात करें कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में, इसमें डेक्स्ट्रोमेथार्फेन और क्लोरफेनामाइन ये दो फार्मूला मिला हुआ है और ये काफ़ी ज़्यादा सूखी खांसी में इस्तेमाल किया जाने वाला सिरप होता है। इस सिरप का इस्तेमाल सूखी खांसी में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। ये सिरप आपको बड़ी आसानी से मेडिकल स्टोर पे मिल जाता है। बात करें इस सिरप की कंपनी, मतलब कौन सी कंपनी इस सिरप को बनाती है। इस सिरप को फाइजर कंपनी इस सिरप को बनाती है, मैन्युफैक्चर करती है। और बात करें इस सिरप की छोटी पैक की एमआरपी क्या है, तो छोटे पैक की जो एमआरपी होती है वो 105 रुपये होती है और जो बड़ा पैक है यानी 100 ml है उसकी एमआरपी 159 रुपये आता है। ये आपको बड़ी आसानी से हर मेडिकल स्टोर पे मिल जाता है। अगर आप इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं तो प्रिस्क्रिप्शन के अनुसार ही इसका इस्तेमाल करें। बात करें इसके डोज फॉर्म के बारे में, आपको कैसे इसका इस्तेमाल करना है, डॉक्टर कितना डोज इसको प्रिस्क्राइब करते हैं मेनली, तो इसका जो इस्तेमाल होता है वो 5 से 7 ml सुबह और 5 से 7 ml शाम को, यानी सुबह शाम आपको 5 से 7 ml इस्तेमाल करना होता है। और ये सूखी खांसी के लिए बेस्ट सिरप होता है, काफ़ी ज़्यादा इसका इस्तेमाल किया जाता है। सूखी खांसी हो गया या कोल्ड हो गया, इन सब में इसका इस्तेमाल किया जाता है। काफ़ी ज़्यादा इसका रिज़ल्ट असरदार सिरप होता है ये। अगर आप इसका यूज़ करना चाहते हैं तो डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के हिसाब से ही आप इसका इस्तेमाल करें। काफ़ी ज़्यादा असरदार सिरप है और बड़ी आसानी से आपको हर मेडिकल स्टोर पे मिल जाता है ये। ऐसी जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी नई जानकारी के साथ।